सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आई होप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, अभी मैं हूँ दसड़का में और अभी जा रहा हूँ देरा। देरा मैं पता नहीं क्यों जा रहा हूँ, मुझे भी नहीं पता, बट जा रहा हूँ। सो गाइस, मौसम चेक करो आज का। धूप लगी है थोड़ी थोड़ी और बादल हैं और ठंड भी थोड़ी थोड़ी गायब हो चुकी है। अब तो थोड़ी क्या, ऑलमोस्ट ख़त्म ही है। तो गर्मियों का मौसम अभी शुरू हो चुका है। सो भाई लोग, अभी बाइक में पेट्रोल भी कम है, 1 साल बचा हुआ है। सो अभी थोड़ा सा फिलअप करवाते पेट्रोल इसमें आगे जाके और फिर देखते आगे का प्लान क्या है। सो इधर फुल पावर काम चल रहा है यूनिवर्सिटी का। ये पूरी जगह गाइस यूनिवर्सिटी बन रही है, इधर भी आगे भी। तो फाइनली गाइस अभी पहुंच चुके हैं पेट्रोल पंप और पहले करवाते हैं फ्यूल अप बाइक में। सो अभी मैं करवा लेता हूँ पहले, फिर मिलता हूँ आपसे। सो गाइस अभी पेट्रोल हो चुका है फिल अप। ओ भाई, रेड लाइट, इधर भी रेड लाइट लगा दी है। अच्छा है, वार्निंग लाइट। सो गाइस अभी पहुंच चुके हैं हम हनुमान चौक और अभी जाना मैंने देर मोटो जीपी रोड्स पे चलते हैं। चलो आज अकेले ही। सो गाइस जब से मेरा एचपी के राइडर वाला चैनल बंद हुआ ना, बंद किया ना मैंने, तब से मेरा ब्लॉग करने का इतना भी मूड नहीं कर रहा है, बट फिर भी मैं लगा हुआ। सो गाइस अगर कभी ना लाइफ में ड्रॉप आए ना, तो कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। जीरो से शुरू करो, बट करो। जो बंदा जीरो से शुरू कर सकता है ना, वो कुछ भी कर सकता है यार। मैंने क्विट कर दिया था यूट्यूब पहले। मैं बोल रहा था कि अब नहीं करूँगा यार ब्लॉगिंग, बट फिर अपने ड्रीम से याद आ गए। जब ड्रीम्स बड़े हो ना, तो बंदा कुछ भी कर सकता है उनको पूरे करने के लिए। सो गाइस अब आपके ऊपर है, आप सपोर्ट करो। और फ़िलहाल मैं हूँ अभी तहसील चौक देरा में। सो अभी चलेंगे मोटो जीपी रोड्स पे और आपको दिखाते हैं आज मोटो जीपी थोड़ा सा फुल ऑन। सो गाइस यहाँ से शुरू होता है हमारा मोटो जीपी रोड। तो गाइस बहुत अच्छा रोड है, इतना ट्रैफिक नहीं होता इस रोड पे और एकदम खड्डे भी नहीं है इस रोड पे। सो आप थोड़ा सा भगा सकते हैं हम इधर बाइक। गाइस रेडी हो मोटो जीपी रोड देखने के लिए? सो चेक करना, पूरा रोड चेक करना एक बार, आपको पूरी फील आएगी मोटो जीपी वाली आगे। इस रोड का नाम हम जो ग्रुप है उसने रखा हुआ है मोटो जीपी। सो गाइस लेट्स गो। एक नंबर रोड है यार ये देखो, ये वाली देखो इधर, फुल मोटो जीपी वाइब्स। भाई तो गाइस ये जो टाइल्स होती है ना बीच में बिछाई हुई, थोड़ी थोड़ी कई कई जगह पे बिछाई है ना, इन पे होता है थोड़ा स्लिप होने का चांस, वैसे तो नहीं होता है। ये चेक करो गाइस, मोटो जीपी। ओ भाई साहब,
सबसे मस्त रोड है यार हमारे इधर का ये। हाँ भाई साहब, सो गाइस मैं आपको आज स्पेशली मोटो जीपी रोड्स दिखाने के लिए लाया था, आज वीडियो बनाने के लिए। सो गाइस अभी मैं जिस जगह पे हूँ ना, सो ये वाला रोड जो है वो एकदम, रोड तो बहुत ही अच्छा है, जैसे कि आप सामने देख सकते हो, एकदम कोई भी खड्डा नहीं है इस रोड पे, ना ही इतना ट्रैफिक होता है पूरे दिन, और होता तो है बट इतना ज़्यादा नहीं, इतना 10% होगा कम से कम। सो और जगह देखो, जंगल ही जंगल है, पूरा जंगल ही जंगल। सो कुछ ही घर हैं, एक दो घर दिखेंगे थोड़ी थोड़ी देर के बाद बस। सो गाइस ये बेस्ट रोड है इधर अगर। सो गाइस यही था हमारा कुछ मोटो जीपी वाला रोड, और ज़्यादा कि आपने देखा। सो गाइस इस रोड पे इतना ज़्यादा मज़ा आता ना, लीनिंग कर लो भाई, भगा लो बाइक। सो इतना अच्छा रोड है नहीं हमारे इधर का, क्या ही बोलूँ अब मैं, एक से बढ़कर एक लीन सा इधर। सो गाइस आज मैं आपको एक टिप देता हूँ मोटो ब्लॉगिंग के रिलेटेड। सो अगर आपको चैनल ग्रो करना है, मेरा जैसा कि आप पहले वाला चैनल था वो तो अच्छा खासा ग्रो हो चुका था, बट सो अभी ये चैनल भी हो जाएगा, इसको भी कर ही लेंगे ग्रो। सो अगर मैं बताता हूँ, अगर आपको चैनल ग्रो करना ना, सो कंटेंट कैसे शूट करना है। कंटेंट में जब आप कंटेंट शूट करोगे ना कोई भी, सो गाइस उसको इंटरेस्ट से पूरा मज़ा लेके शूट करो, पूरा इंटरेस्ट, आपको मज़ा आना चाहिए। अगर आपको मज़ा आ गया ना आपके वीडियो शूट करने में, तो समझो ऑडियंस को भी मज़ा आएगा उसको देखने में। सो गाइस यही होता है कि अगर आप भी अच्छे से अपना कंटेंट शूट करोगे, मज़ा लेके शूट करोगे, उसको एंजॉय करके शूट करोगे, सब गाइस पक्का ऑडियंस भी आपके वीडियो को ज़रूर देखेंगे यूट्यूब पे। सो गाइस यही थी एक टिप। सो अगली टिप दूंगा मैं आपको अगले मोटो ब्लॉग में। सो गाइस अभी रुकते इधर थोड़ी देर, और ये चेक करो, ओ भाई साहब। सो गाइस ये जो टायर है ना, ये कंपनी से आते हैं, पीछे इसका 130 सेक्शन और आगे 90। सो आगे थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए था, बट चलो ठीक है। सो इनकी मैं एक बात बताता हूँ टायर्स की। सो अगर आप इसको रेन में चलाओगे ना, तब तो ये स्लिप करते ही करते हैं। ये वाला टायर जो है, ये है कौन सी कंपनी का है, यूरो ग्रिप का टायर है। और अगर आप इनको जैसे कि अभी मौसम है, गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है, सो एक बार ये गर्म हो गए ना, ये देखो कैसे रेत चिपका हुआ है इसके ऊपर, एक बार गर्म हो गया ना ये टायर, सो भाई साहब आग लगा देता है ये टायर। सो अभी मैंने इतनी राइड की ना, बट कहीं पे भी स्लिप नहीं हुआ, इतने लीन्स पे भी। सो देखो फुल टायर लीन है, और फुल टायर। आगे वाला चेक करो, और ये चेक करो। अपग्रेड करेंगे इनको जल्दी से, अभी तो चलाएंगे, पूरा खींचेंगे इसको पहले, फिर अपग्रेड करेंगे इनको, H1 डलवाएंगे फिर इनमें। सो गाइस यही था कुछ आज की वीडियो में, और ये रहा अपना मोटो जीपी वाला रोड। और इसी के साथ अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो गाइस। सो इसकी मॉडिफिकेशन की वीडियो भी चाहिए आपको तो कमेंट कर देना, वो भी अपलोड कर दूंगा इसके बाद में। सो गाइस इसी के साथ वीडियो को करते हैं एंड, मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।